देखिए भाई, एक एलईडी टीवी है। अगर आपको पता नहीं चल रहा है कि इसमें साउंड आईसी कहाँ है, तो साउंड आईसी पहचान करना बहुत आसान है भाई। आपको देखिए बताते हैं। जहाँ पर ये स्पीकर के कनेक्टर लगा होता है, वहाँ पर 4 कॉइल लगा रहता है। उसके बगल में साउंड आईसी ये होता है। अगर मान लीजिए भाई कि यहाँ कनेक्टर न दे के कनेक्टर इधर उधर कहीं दे दे, और जहाँ पर 4 कॉइल आपको दिख जाए जिस आईसी के बगल में, वो आईसी साउंड आईसी होता है। जैसे में कि देखिए ये कॉइल दिया है, तो जहाँ भी जिस आईसी के अगल बगल में अगर कॉइल आपको 4 दिख जाए, तो समझिए कि वही साउंड आईसी होता है भाई। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए भाई और लाइक करिए।